Hello student, welcome to e-learning. Today I'm Alok in front of you to tell you the first poem of your course, that is A Photograph by Shirley Toulson. Now the brief introduction of the poem. In this poem, the poet describes how deeply she feels the loss of her mother. इस पोएम में कवित्री बताना चाहती है कि वो कितना lonely महसूस करती है, कितना वो miss करती है अपनी मदर को. Her mother has now been dead, क्योंकि उसकी माँ की मृत्यु हो चुकी है, for more than 12 years, 12 साल से ज़्यादा हो गए हैं. And the poet recalls how her mother used to look at her photograph. कवित्री बताती है कि किस तरीके से उसकी माँ उस फोटोग्राफ को देखा करती थी और कैसे लगती थी उसमें. And remember her own childhood, अपने बचपन को याद करती थी. When the photograph was taken, जब इस फोटोग्राफ को लिया गया था, the mother was just a girl. माँ 12 साल की थी, एक लड़की थी, about 12 years old. The photograph shows the mother with two of her girl cousins. माता के उस फोटोग्राफ में वह अपनी दो कजन सिस्टर्स के साथ है, on a beach, जो एक बीच पे फोटोग्राफ लिया गया है. All the three girls were smiling. तीनों लड़कियां जो हैं वो मुस्कुरा रही हैं at the uncle who was taking the photograph. उस अंकल को देखकर जो फोटोग्राफ ले रहा है. The mother would show this photograph to the poet. और वो माँ उस फोटोग्राफ को पोइट को दिखाती है, लेखिका को दिखाती है, and talk of those happy days, और उन खुशियों भरे दिन के बारे में बात करती है. She would laugh, वो हंसती है उसके बारे में बात करके, while talking of the sea holidays, जब वो समुद्र के हॉलीडेज के बारे में बात करती है. But a great change had come in mother by that time, और अब जो है माँ के अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव आ गया है समय के साथ साथ. She was now a middle-aged woman, और वो एक मिडिल एज वुमन है, and had the poet as a daughter, और लेखिका कवित्री उसको एक बेटी के रूप में प्राप्त है. All her former liveliness was gone. उसकी जो खुशी भरे दिन थे वो अब सब बीत चुके हैं. Recalling her mother's, the poet says, अपनी माँ को याद करते हुए लेखिका कहती है, the sea holidays was her past. जो समुद्र का वो हॉलीडेज के दिन जो थे वो एक बीता हुआ समय था. Mine is her laughter, और मेरे लिए वो खुशियां जो थी, वो जो हंसी थी, वो बीत चुकी है. The poet intensely feels the loss of her mother, और लेखिका को अपनी माँ की कमी महसूस होती है. And she remember how the mother used to talk to her and laugh. वो उसे याद आता है कि माँ किस तरीके से उस फोटोग्राफ के बारे में बात करती थी और मुस्कुराती थी. But now that laughter is a thing of the past. अब वो जो हंसी थी एक बीता हुआ समय बनकर रह गई है. And the mother has been dead for about 12 years. माँ की मृत्यु हो चुकी है, 12 साल हो चुके हैं. And the poet feels very sad and lonely. लेखिका बहुत उदास महसूस करती है और अपने आप को अकेला महसूस करती है. She says that now she is in a situation. वे कहती है कि वो अब इस परिस्थिति में है, where there is nothing to say at all, जहाँ अब कुछ कहने के लिए बाकी नहीं है. It is all emptiness. सिर्फ एक खालीपन मौजूद है for her, उसके लिए. It has killed all feelings in her. उसके अंदर जितनी भी फीलिंग्स थी वो सब खत्म हो चुकी हैं. The silence of her situation has silenced her. उसकी उस परिस्थिति ने उसको एक चुप्पी के अंदर ढाल दिया है. It is a death like a silence. ये ऐसी चुप्पी है, एक ऐसी शांति है जो एक मृत्यु के समान प्रतीत होती है. This is the brief introduction of the poem, and now the poem in detail. The cardboard shows me how it was. कार्डबोर्ड ये दर्शाता है कि वो फोटोग्राफ कैसा था. When the two girl cousins went paddling, जब दो लड़कियां उसकी कजन मदर के साथ पैडलिंग कर रही थी, रेत पे चल रही थी सी बीच पर. Each one holding one of my mother's hand. वे दोनों मेरी माँ के एक एक हाथ पकड़ी हुई थी. And she the big girl, और वह जो बड़ी लड़की थी, some 12 years or so, तकरीबन 12 साल की होगी वह. All three stood still to smile through their hair. और वह शांत खड़ी हुई थी और मुस्कुरा रही थी. उनके सारे चेहरे पर उनके बाल उड़ रहे थे. At the uncle with the camera. अंकल के हाथ में कैमरा था और वो उस मूवमेंट को, उस क्षण को उस कैमरे में कैद कर रहे थे. A sweet face, एक खूबसूरत सा चेहरा रहते हुए. My mother's, वो मेरी माँ का चेहरा था. That was before I was born. ये तब का था जब मैं नहीं पैदा हुई थी. तकरीबन वह 12 साल की लड़की का चेहरा था. And the sea, और वो समुद्र मौजूद था. Which appears to have changed less, जिसमें अब बदलाव आया है, लेकिन थोड़ा ही बदलाव आया है. Watch their terribly transessed feet, जो उस पैरों के चिन्ह थे, जो निशान थे, वो सब बह चुके हैं, वो मिट चुके हैं निशान. Some 20-30 years later, कुछ 20 और 30 साल के बाद, she laughed at the snapshot. वह उस स्नैपशॉट को देखकर मुस्कुराती है, हंसती है एंड बात करती है उसके बारे में. सी बेटी एंड डॉली, बेटी को देखो और डॉली को देखो. शी सेज, वो कहती है. एंड लुक हाउ दे ड्रेस अस फॉर द बीच, देखो उन्होंने किस तरीके से हमें कपड़े पहनाए, हमें तैयार किया है इस बीच पर जाने के लिए. द सी हॉलीडेज, समुद्र पर छुट्टियां बिताने के लिए. वॉज हर पास टाइम, यह सब एक बीता हुआ समय हो गया है. माइन इज हर लाफ्टर, और मेरे लिए उसकी हंसी जो थी वो बीते हुए एक समय के समान थी. बोथ रे, दोनों ही मेरे लिए मुझसे दूर हो चुकी हैं, अलग हो चुकी हैं. विद द लेबर्ड ईज ऑफ लॉस, जिसमें सब कुछ खो चुका है जो दोबारा मुझे नहीं मिल पाएगा. नाउ शी इज बीइंग डेड, अब उसकी मृत्यु हो चुकी है. Nearly as many years, काफी साल हो गए हैं, तकरीबन 12 साल हो गए हैं उसकी मृत्यु को. As that girl lived, जो वो लड़की थी वे आज जीवित है. And of these circumstances, लेकिन वो अब केवल उन परिस्थितियों के साथ रह गई है जो अब उसको नहीं मिल पाएंगी, जिसमें वो अपने आप को अकेला महसूस करती है. There is nothing to say at all, अब उसके पास कहने के लिए कुछ भी बाकी नहीं है. It's silence, silence, सिर्फ एक ऐसा साइलेंस जो कभी खत्म नहीं होगा. The silence is just like to her is a dead silence. This is the poem, A Photograph. I hope you have enjoyed the poem. If you like it, press the like button and subscribe to the channel. Thank you. If you like the video, don't forget to press the like button and subscribe the channel for more videos. Thank you.